Hello everyone. So, today was day 1 of my 10-day rebuild challenge. मैं लिटरली अपनी कंसिस्टेंसी रीबिल्ड कर रही हूँ बिकॉज पास्ट 5 to 6 डेज से मेरी पढ़ाई थोड़ी ऑफ चल रही थी. बस 5-6 घंटे ही पढ़ पा रही थी और मुझे खुद से बुरा लग रहा था. यू नो दैट फीलिंग जब लगता है कि मैं ही पीछे रह गई हूँ. सो आई डिसाइडेड बस अब और नहीं, लेट्स रीस्टार्ट प्रॉपरली. सुबह 5:15 को उठी, थोड़ा रेडी हुई और 6 बजे स्टार्ट कर दिया. पहला सेशन था फिज़िक्स का. मोशन इन वन डायमेंशन के 2 डीबीपी सॉल्व किए, 22 क्वेश्चंस इन 25 मिनट्स. और मुझे लिटरली वो वाइब आ गई कि यस, आई एम बैक. फिर थोड़ा सा ब्रेकफास्ट लिया, कुछ आमंड्स और वॉलनट्स खाए एंड देन बैक टू स्टडी एट 9:05. सेकेंड सेशन में अगेन फिजिक्स, बैकलॉग लेक्चर्स ऑफ एमआर सर, यूनिट एंड डायमेंशन का चैप्टर था. एंड भाई लेक्चर 5 आवर्स का था. बीच में एक व्लॉग भी देख लिया मैंने और फिर वो वही टिपिकल फीलिंग आ गई कि यार सब आगे निकल गए हैं, मैं ही स्टक हूँ. बट देन आई लिटरली टोल्ड माई सेल्फ, नो पाखी, स्टॉप, यू कैन लेट योर इमोशंस कंट्रोल यू. और फिर से बैठ गई. एंड में 4 घंटे के अराउंड फिजिक्स हो गया. उसके बाद याद आया कि मेरी एक बहुत क्लोज स्कूल फ्रेंड का बर्थडे है. वन ऑफ दोज रेयर पीपल जिनके सामने मुझे प्रिटेंड नहीं करना पड़ता. तो मैंने एक स्वीट सा वॉइस नोट भेज दिया एंड देन लंच से पहले डिसाइड किया कि यूनिट एंड डायमेंशन कंप्लीट करके ही खाऊंगी. थोड़ा फोकस कम था बट फाइनली मैंने कंप्लीट कर ही लिया. 2:15 पे फिर बैठी, इस बार केमिस्ट्री. मोल कॉन्सेप्ट के 2 लेक्चर्स रिवाइज किए और लेक्चर नंबर 3 स्टार्ट किया. वैसे तो मेरा गोल लेक्चर नंबर 4 कंप्लीट करने का भी था बट कंप्लीट नहीं कर पाई. चाय ब्रेक लिया एंड देन आई वेंट टू टेरेस. सनसेट देखा और फिर चलते चलते स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन इन एनिमल्स का टिश्यू वाला पार्ट मैंने रिवाइज कर लिया. एंड ऑनेस्टली वो मोमेंट बहुत ही पीसफुल था. लाइक मैं खुद के ऊपर बहुत प्राउड फील कर रही थी. बाई 6 PM 8 hours 30 minutes मेरे हो गए थे. टारगेट था 8 hours का बट थोड़ा अर्जेंट काम आ गया सो कुडंट कंप्लीट इट. बट ऑनेस्टली मैं खुश हूँ बिकॉज मैंने ट्राई किया, मैंने शो अप किया. एंड दैट्स वॉट दिस चैलेंज इज़ ऑल अबाउट, रीबिल्डिंग माई सेल्फ स्टेप बाई स्टेप. So, yeah, that was my day 1 of the 10-day rebuild challenge. I didn't hit 10 hours, but I hit my effort goal, and that's what matters most, right? Tomorrow, I will do even better. If you are also rebuilding your consistency, let's do it together, one day at a time. See you tomorrow. Bye bye.